السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پی پی ایس سی کی پریپریشن کے لیے یہ 2015 کا سالٹ پیپر ہے. اس سے پہلے 2017 والا سالٹ پیپر جو ہے وہ میں اپلوڈ کر چکا ہوں. یہ پیپر کے پہلے پیج کا جو ہے وہ سکرین شاٹ ہے, اس کے امیج ہے. اس وقت 100 کوسچن تھے اور ٹائم 120 منٹس تھا, اور یہ سارے کے سارے جو ہے سبجیکٹ ریلیٹڈ کوسچن تھے, کیمسٹری کے کوسچن تھے. لیکن 2017 سے کچھ پیٹرن چینج ہے. اس میں 20 جو ہیں وہ جنرل نالج کے کوسچن ہیں. جنرل نالج کی میں ایک ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں پریویس پاس پیپر سے, اور ایک جو ہے وہ آج اپلوڈ کر دی جائے گی. اس سے آپ کو کچھ ہیلپ ہو جائے گی کہ کس کس طرح کے ٹاپک, کس لیول کے ٹاپکس جو ہیں وہ ٹچ کیے گئے ہیں, ان میں سے کوئسچنز. بہت مشکل پیپر نہیں تھا. انزائمز آر پروٹینز ان نیچر. انزائم بلانگ ٹو وچ کلاس آف کمپاؤنڈ؟ اب یہ پولی پیپٹائڈ ہے, یہ ایف ایس سی کوئسچن ہے موسٹلی. Helical structure of protein is stabilized by helical structure. DNA का ज़्यादातर होता है जो है hydrogen bond से. The function of enzyme in the living system is body में जो chemical reactions होते हैं उनको catalyze करते हैं. Enzymes जो हैं वो biological catalyst हैं. Which are the following vitamins check the night blindness? وٹامن اے جو ہے یہ ریلیٹڈ ہے ویژن سے, ریلیٹڈ ہے ویژن کا کوئی بھی ہوگا تو وٹامن اے ہوگا. ویچ آف فالوئنگ از این ایگزامپل آف زویٹرائن؟ یہ ایلانین ہے, جو کچھ جو ہے جگہوں پہ گلائسین ہائیڈروکلورائڈ ہے لیکن یہ سالٹ ہے. زویٹرائن ہوتا ہے کہ ایک جو ہے کاربوکسلک کا پروٹون جو ہے وہ امائن پہ شفٹ ہو جائے, لیکن گلائسین ہائیڈروکلورائڈ یہ سالٹ ہے, یہ زویٹرائن نہیں ہے. انٹرنیٹ پہ کچھ پیپرز ہیں سول پیپر جنہوں نے گلائسین ہائیڈروکلورائڈ لکھا ہوا ہے, اور 2015 کے نام سے کوئی اور پیپرز بھی ہیں. آئی آر اسپیکٹروسکوپی کیا ہیلپ کرتی ہے؟ یہ دا کائنڈ آف بانڈ ان اے کمپاؤنڈ. اب یہاں پہ ہم نے سب نے پڑھا ہوا ہے فنکشنل گروپ, تو فنکشنل گروپ بھی بیسیکلی کائنڈ آف بانڈ ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس میں آپ نے خود سے کوئی آپشن نہیں لکھنی, دا کائنڈ آف بانڈ ان اے کمپاؤنڈ یہ جو آئی آر جو ہے بتاتی ہے. مارش گیس, مارش گیس میں میجر کمپوننٹ جو ہے وہ میتھین ہوتا ہے. وچ آر سالوینٹ از بیسٹ ٹو یوز وین ٹیکنگ آئی آر اسپیکٹرم؟ یہ میں نے اپنے آن لائن لیکچرز میں بتایا ہے. سی سی ایل فور یوزلی یہ نان پولر ہے. سی سی ایل فور, سی ایس ٹو, کاربن ڈائی سلفائڈ بھی یوز ہوتا ہے, کلورو فارم بھی یوز ہوتا ہے. اسٹرانگ پیک بٹوین 1700 اینڈ 1760, یہ 1700 سے بلو بھی جا سکتی ہے, 1660 سے 1760 تک. اب یاد رکھ لیں ان آئی آر اسپیکٹرم موسٹ لائکلی انڈیکیٹ یہ اسٹرانگ شارپ پیک ہوتی ہے کاربونائل پیک کی, آئی آر پہ ریجن پہ اس ریجن میں آتی ہے. اور واٹ ٹائپ آف ریڈیشن از یوز ان این ایم آر اسپیکٹروسکوپی؟ ریڈیو ویوز یوز ہوتی ہیں این ایم آر اسپیکٹروسکوپی میں. ایکسپیریمنٹل ایویڈینس فار دا ایگزسٹنس آف اٹامک نیوکلیس, ڈسکوری آف نیوکلیس جو ہے ردرفورڈ کا جو ہے فیمس ایکسپیریمنٹ ہے, الفا اسکیٹنگ بائی تھن فوائل میٹل فوائل. وچ آف دا فالوئنگ از فالز ان کیس آف این الیکٹرون؟ فالز کیا ہے جی؟ اٹ ایمٹس انرجی وائل موونگ ان آربٹس, آربٹس میں موو کرتے ہوئے انرجی جو ہے وہ ایمٹ نہیں کرتا. وچ آف دا فالوئنگ از ہول نمبر؟ اٹامک نمبر جو ہے وہ ہول نمبر ہوتا ہے. اٹامک نمبر 1 2 3 4 پہچان ہے ہر ایک کی. الیکٹرونک کنفیگریشن آف ایم پلس ٹو آئن از, الیکٹرونک کنفیگریشن یہ ہے اس میں الیکٹرون اتنے ہیں, یہ ہیں جی 14 اور 8 22 اور 2 24 ہیں, پلس 2 یہ جو لوز ہو گئے اس کا مطلب ہے 26 الیکٹرون ہیں اس میں. 26 الیکٹرون ہیں تو 26 ہی پروٹونز ہوں گے, 26 پروٹون ہیں اور اٹامک میس ہے 56. 56 ہوتا ہے نمبر آف پروٹونز اور نیوٹرونز, اس میں سے 26 مائنس کریں گے تو ہمارے پاس 30 آنسر آ جائے گا. دا ریشو
बिटवीन न्यूट्रॉन प्रेजेंट इन कार्बन एंड सिलिकॉन विद रिस्पेक्ट टू एटॉमिक मैसेज भी गिवन है 12 और 28, और कार्बन का आप सबको पता है कि एटॉमिक नंबर 6 होता है, तो 6 प्रोटॉन है, और सिलिकॉन का जो है 14 होता है, तो 14 प्रोटॉन है, और बाकी जो है वो न्यूट्रॉन है। कार्बन में 6 प्रोटॉन 6 न्यूट्रॉन है, सिलिकॉन में 14 प्रोटॉन है और 14 जो है वो न्यूट्रॉन है। 6 और 14 की रेशियो 3:7 बनती है। द एनर्जी रिक्वायर्ड टू सेपरेट न्यूक्लियॉन्स न्यूक्लियॉन्स मीन प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स फ्रॉम अ न्यूक्लियस इज कॉल्ड एज बाइंडिंग एनर्जी या न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी, सी ऑप्शन है। द स्टेबिलिटी ऑफ द न्यूक्लियस मेनली डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन कह लें, या न्यूट्रॉन टू प्रोटॉन रेशियो कह लें आप, तो इन्हीं पे न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी इन्हीं पे डिपेंड करती है। द डिफरेंस बिटवीन टोटल मास ऑफ पार्टिकल प्रेजेंट एंड द रियल मैस ऑफ एन एटम, पार्टिकल्स मतलब है कि टोटल मैस जो है प्रोटोन और न्यूट्रॉन का जिससे न्यूक्लियस बनता है, और न्यूक्लियस का एक्चुअल जो मैस है वो डिफरेंट होता है, वो एक जैसा नहीं होता। अगर फॉर एग्जाम्पल हीलियम है, दो प्रोटोन और दो न्यूट्रॉन से मिलकर बना है, अगर हम अलग अलग मैस एड करें तो वो ज्यादा होगा, और न्यूक्लियस के हीलियम का न्यूक्लियस का मैस देखें तो वो कम होगा। ये जो डिफरेंस ऑफ मैस है इसे कहते हैं मैस डिफेक्ट या मैस डेफिसिट भी समटाइम कह लेते हैं, और इससे जो है एनर्जी जो रिलीज होती है दैट इज कॉल्ड एज न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी। सर्टेन मैस ऑफ गैस ऑक्युपाइज अ वॉल्यूम ऑफ 2 liter एट एसटीपी कीपिंग द प्रेशर कांस्टेंट एट व्हाट टेम्परेचर वुड द गैस ऑक्युपाइज, डबल वॉल्यूम है तो P1 V1 ओवर T1 इट इज इक्वल टू P2 V2 ओवर T2, इस पे अप्लाई करेंगे 273 डिग्री सेंटीग्रेड है। द डिफरेंस बिटवीन क्रिस्टलॉइड एंड कोलाइड इज ऑफ पार्टिकल साइज, ये कोलाइड्स वाला चैप्टर जो है इंपॉर्टेंट है, सॉल्यूशन और जो है कोलाइड सस्पेंशन इनका डिफरेंस पता होना चाहिए। अ लिक्विड इज फाउंड टू स्कैटर अ बीम ऑफ लाइट बट लीव्स नो रेजिड्यू व्हेन पास थ्रू फिल्टर पेपर, द लिक्विड कैन बी क्लासिफाइड कोलाइडल सॉल्यूशन जो होते हैं ये जो है लाइट को स्कैटर करते हैं लेकिन फिल्टर पेपर में से पास हो जाते हैं। इक्विलिब्रियम इन विच इफ द फॉलोइंग रिएक्शन इज नॉट इफेक्टेड बाय प्रेशर, प्रेशर तब इफेक्टेड नहीं होगा, गैसियस पे गैसियस सिस्टम हो तब प्रेशर जो है उस पे जो है इफेक्ट करता है उसको, और नंबर ऑफ मोल्स इक्वल हो तो प्रेशर कोई फर्क नहीं है। इसमें रिएक्टेंट देखें, रिएक्टेंट जो है 1 मोल रिएक्टेंट का और 1 मोल प्रोडक्ट का है, दोनों का वॉल्यूम सेम होगा, वॉल्यूम सेम होगा तो प्रेशर अप्लाई करने से वॉल्यूम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नॉर्मली क्या होता है, ये तो प्रेशर अप्लाई करेंगे जिधर से वॉल्यूम नंबर ऑफ मोल ज्यादा है वहां से कम की तरफ, जहां से वॉल्यूम ज्यादा है प्रेशर ज्यादा होने से वॉल्यूम कम होगा, कम की तरफ जाएगा। इन द लाइम किल्न द रिवर्सिबल रिएक्शन है कैल्शियम कार्बोनेट ये जो है, लेकिन ये कंप्लीट हो जाता है, इट प्रोसीड टू कंप्लीशन बिकॉज कार्बन डाइऑक्साइड निकलती रहती है। लिशेटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग है कि अगर आप प्रोडक्ट निकालते जाते हैं तो रिएक्शन जो है वो फॉरवर्ड होता जाता है। इन विच ऑफ द फॉलोइंग केसेस डज द रिएक्शन गो फारथेस्ट टू द कंप्लीशन, कि किस में रिएक्शन जो है मैक्सिमम कंप्लीट होता है, के जो है या के सी इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट की जो वैल्यू है वो जितनी कम होगी इसका मतलब है प्रोडक्ट ज्यादा है रिएक्टेंट उतने ही कम है। द यूनिट ऑफ इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट के सी फॉर द रिएक्शन अमोनिया फॉर्मेशन है तो ये बी ऑप्शन होगी, के सी लिख लें, के सी लिख के सबके यूनिट लिखते जाएं और उनकी जो जितने मोल्स हैं वो उसकी पावर में चले जाएंगे। द टर्म एक्टिव मास ऑफ अ सब्सटेंस इज यूज्ड टू डिनोट एक्टिव मास का मतलब कंसंट्रेशन होता है, ग्राम मॉलिक्यूल पर लीटर या मोल्स पर लीटर ऑफ सोल्यूशन ऑप्शन है। फॉर अ रिवर्सिबल रिएक्शन टू रीच एन इक्विलिब्रियम स्टेट द रिएक्शन इज सेड टू बी कैरीड आउट इन क्लोज्ड वेसल, क्लोज्ड वेसल में रिवर्सिबल हो सकता है अदरवाइज तो नहीं होगा। अकॉर्डिंग टू लिशेटलियर प्रिंसिपल एडिंग हीट टू अ सॉलिड एंड अ लिक्विड इन इक्विलिब्रियम, सॉलिड लिक्विड का मतलब है वो जो है इंटरकन्वर्टेबल है, फॉर एग्जाम्पल जब आइस मेल्ट होती है, आइस जब तक मेल्ट होती रहती है सॉलिड और लिक्विड जो है वो इक्विलिब्रियम में होते हैं, तो हीट ऐड करेंगे तो रेफरेंस बात है अमाउंट ऑफ सॉलिड जो है वो डिक्रीज होगी। प्रेपरेशन ऑफ आइसक्रीम ये भी कोलाइड्स में से है, इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ एक्सेसिव कूलिंग, रैंडम मोशन ऑफ
रैंडम मोशन ऑफ कोलाइडल पार्टिकल्स इन डिस्पर्शन मीडियम इज रेफर टू एज ब्राउनियन मूवमेंट। ज़िगज़ैग मूवमेंट जो होती है कोलाइडल पार्टिकल्स की, वो जो है ब्राउनियन मूवमेंट कहते हैं। इन द हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल द कैटलिस्ट यूज इज निकल, जो है इंडस्ट्रियल स्केल पे यूज होता है। व्हेन द डिस्पर्शन मीडियम इज गैस द कोलाइडल सिस्टम इज एरोसोल, और अल्कोसोल्स या अल्कोहोसोल्स तब होते हैं जब अल्कोहल मीडियम हो, बेंजोसोल तब होते हैं जब बेंजीन हो मीडियम, और हाइड्रोसोल जब वाटर हो तब हाइड्रोसोल्स कहेंगे। उन सोल कोलाइडल के लिए यूज होता है। द इक्वेशन विच डिस्क्राइब द क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्रेशर एंड द अमाउंट ऑफ गैस अब्सॉर्ब एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर इज नोन एज लैंगमुइर आइसोथर्म या लैंगमुइर इक्वेशन। जो बेट इक्वेशन होती है सी ऑप्शन, ये सरफेस एरिया फाइंड करने के लिए होती है। विच ऑफ द फॉलोइंग एडसॉर्प्शन टेक्स प्लेस एट लो टेम्परेचर, फिजिकल एडसॉर्प्शन हो। कोलाइडल पार्टिकल्स आर पॉजिटिवली चार्ज, नेगेटिवली। कोलाइडल पार्टिकल ज्यादातर जो है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों होते हैं, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज होगा उसका काउंटर आयन भी होना चाहिए, नेगेटिव आयन। अमंग द फॉलोइंग रिएक्शन द फास्टेस्ट वन इज, जो सबसे लास्ट वन डी है, प्रेसिपिटेशन ऑफ AgCl बाय मिक्सिंग सिल्वर नाइट्रेट एंड NaCl सॉल्यूशन। जो आयनिक रिएक्शन होते हैं वो बहुत फास्ट होते हैं। द टर्म माइनस डी एक्स ओवर डी टी इन द रेट एक्सप्रेशन रिफर्स टू द, ये जो है चारों ऑप्शन है, पहली दोनों ठीक हैं, चेंज इन कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट विद टाइम, लेकिन डी एक्स जनरल बताया गया है तो बी ज्यादा सुटेबल ऑप्शन लगती है कि इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन है। विच आर द फॉलोइंग कंपाउंड इज डिप्लीटिंग द ओजोन एम्ब्रेला, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है। मॉलिक्यूलरिटी ऑफ केमिकल रिएक्शन ऑलवेज होल नंबर, मॉलिक्यूलरिटी होती है कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जो है वो एक केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इन्वर्जन ऑफ केन शुगर इन एक्वस सोल्यूशन टू ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज एन एग्जाम्पल ऑफ स्लो रिएक्शन, जो है कोवलेंट रिएक्शन है। द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन इंक्रीजेज इन द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन इंक्रीजेज एज द रिएक्शन प्रोसीड, ऐसा नहीं है। बी ऑप्शन डिक्रीज, क्योंकि विद द पैसेज ऑफ टाइम रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन कम होती जाती है तो रेट जो है वो उसकी स्पीड जो है वो कम होती जाती है, रिएक्शन की स्पीड जो कम होती जाती है। अंडर अ गिवन सेट ऑफ एक्सपेरिमेंटल कंडीशन विद इंक्रीज इन कंसंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन, कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी तो नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन कह लें या कोलिजन कह लें, कोलिजन थ्योरी अगर हम पढ़ें तो कंसंट्रेशन ज्यादा होने से रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज होता है। पॉइंट आउट करेक्ट स्टेटमेंट, रेट लाइज इन एक्सपेरिमेंटल फैक्ट, वेयर रेट लॉ जो है, जो इक्वेशन लिखते हैं वो एक्सपेरिमेंटल फैक्ट है जिससे हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन फाइंड करते हैं, और लॉ ऑफ मास एक्शन जो है वो एक थ्योरेटिकल इक्वेशन है या प्रपोजल है, ई ऑप्शन। ऑर्डर ऑफ रिएक्शन सी ऑप्शन है, कैन हैव फ्रैक्शन वैल्यू। 46 है, कैटलिस्ट इंक्रीज द रेट ऑफ रिएक्शन, कैसे करता है जी, एक्टिवेशन एनर्जी जो है वो डिक्रीज होती है। मार्क द करेक्ट स्टेटमेंट इन केस ऑफ रिवर्सिबल रिएक्शन, कैटलिस्ट जो है सी ऑप्शन है, फॉरवर्ड और रिवर्स रिएक्शन दोनों को जो है सेम एक्सटेंट पे जो है वो इन्फ्लुएंस करता है, तो इसलिए कैटलिस्ट जो है वो इक्विलिब्रियम को चेंज नहीं करता, के सी पे उसका कोई फर्क नहीं है। विच एलिमेंट हैज हाईएस्ट इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, ये सिल्वर है। विच आर द फॉलोइंग एक्वस सोल्यूशन विल कंडक्ट एन इलेक्ट्रिक करंट, HCl है जो आयोनाइज होगा, जिस स्टेट में भी हो आयोनाइज जो हो जाएगा वो कंडक्टर होगा। प्योर वाटर डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिकॉज इट इज ऑलमोस्ट अनआयोनाइज, मोल्टन KCl कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ फ्री आयंस। अब लिक्विड है KCl, जब मोल्टन स्टेट में होगा तो आयंस जो है वो फ्री हो जाएंगे, पोटाशियम और क्लोराइड, और फ्लो ऑफ चार्जेस इज कॉल्ड एज करंट। विच क्वांटिटीज आर नॉट रिक्वायर्ड टू कैलकुलेट इंथाल्पी चेंज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ गैशियस सोडियम आयन, कौन सी रिक्वायर्ड नहीं होती।
पहले हम सोडियम मेटल से सोडियम को एटमाइज करते हैं तो पहली होती है, उसके बाद सोडियम को आयोनाइज करते हैं, दूसरी भी होती है, तीसरी नहीं होती, इंथाल्पी चेंज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सोडियम, फॉर्मेशन उसका कहीं भी है सिलसिला में रोल नहीं है। द टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम डिक्रीजेज इन एन एडियाबैटिक एक्सपेंशन, एडियाबैटिक का मतलब है कि बाहर से कट ऑफ है एनवायरमेंट से, तो एक्सपेंशन होगी तो टेम्परेचर डिक्रीज करेगा। द सिस्टम इन विच देर इज नो एक्सचेंज ऑफ हीट बिटवीन द सिस्टम एंड द सराउंडिंग, सिस्टम और सराउंडिंग के बिटवीन कोई एक्सचेंज नहीं है, दैट इज कॉल्ड एज एडियाबैटिक, सी ऑप्शन है। बाकी नेम से शोर होते हैं आइसोकोरिक, आइसोथर्मल, आइसोबैरिक। आइसोबैरिक के सेम प्रेशर है, बार जो है प्रेशर के लिए होता है, अगर आइसोकोरिक सेम वॉल्यूम है, आइसोथर्मल सेम टेम्परेचर है। एन आइसोथर्मल प्रोसेस इज वन इन विच डेल्टा टी, आइसोथर्मल सेम टेम्परेचर, तो टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आएगी, वो जीरो होगी, बी ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन। प्रोसेस ऑफ एवेपोरेशन ऑफ लिक्विड इज अकम्पनीड बाय इंक्रीज इन एंथैल्पी, ये फर्स्ट ऑप्शन है, बाकी डिक्रीज इन एंथैल्पी तो नहीं है, नो चेंज इन फ्री एंट्रोपी को टर्म नहीं है, नो चेंज इन फ्री एनर्जी ये भी नहीं है। एंट्रोपी डिक्रीज इन एंट्रोपी जो है डिसऑर्डरनेस कब जो है वो कमी आती है उसमें, जब क्रिस्टलाइजेशन होती है, जब गैसेस से लिक्विड और लिक्विड से सॉलिड्स की तरफ जाता है, एक अरेंजमेंट जब भी आ जाएगी एंट्रोपी कम हो जाएगी, तो डी ऑप्शन है, क्रिस्टलाइजेशन ऑफ सुक्रोज फ्रॉम सोल्यूशन, सोल्यूशन में सुक्रोज के मॉलिक्यूल बिखरे पड़े हैं, जब क्रिस्टल्स बन जाएंगी तो वो सिमट जाएंगे, उनमें तरतीब आ जाएगी। एंट्रोपी ऑफ यूनिवर्स इज ऑलवेज इंक्रीजिंग अकॉर्डिंग टू ब्रॉन्स्टेड लोरी कॉन्सेप्ट, बेस इज अ सब्सटेंस विच एक्ट्स एज प्रोटॉन एक्सेप्टर, अकॉर्डिंग टू लीविस कॉन्सेप्ट बेस इज अ सब्सटेंस विच डोनेट्स एन इलेक्ट्रॉन पेयर, पहले दोनों कॉन्सेप्ट जो है वो प्रोटॉन से रिलेटेड हैं, आर्हेनियस और लोरी ब्रॉन्स्टेड, और थर्ड जो है वो लिविस कॉन्सेप्ट है, वो इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड है, तो इनमें डोनर और एक्सेप्टर जो है वो उल्ट हो जाएंगे, पहले दोनों में बेस, पहले जो है दोनों में प्रोटॉन डोनर जो है वो एसिड है, और लिविस कॉन्सेप्ट में जो है इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्टर जो है वो एसिड है। द वीकेस्ट लिविस बेस इज, अब इसको जो है कंपैरिजन करना मुश्किल है, तो अगर तो इसमें इसका एसिड बना लें, जिसका एसिड स्ट्रांग होगा वो वीक होगा, पहले का एसिड बनाएंगे एच पॉजिटिव ऐड करेंगे तो हाइड्रोजन बनेगी, हाइड्रोजन कोई जो है एसिड नहीं है, दूसरे में हाइड्रोजन ऐड करेंगे तो वाटर बनेगा, वाटर जो है वो कोई स्ट्रांग एसिड नहीं होता, तीसरे में HCl है, HCl जो है स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, और फोर्थ वन जो है H2CO3 बाई H2CO3 कार्बोनिक एसिड है, तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो एसिड होगा वो HCl होगा, सी ऑप्शन है, तो इसलिए जो अगर एसिड स्ट्रॉन्ग है तो उसका कॉन्जुगेट बेस जो है वो वीक होगा, तो Cl क्लोराइड। विच आर द फॉलोइंग लीस्ट रिजेंबल एन आइडियल गैस, जितनी पोलर होगी, जितनी इसमें फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होंगी वो उतनी ही नॉन आइडियल होगी, तो अमोनिया जो है वो हाईली पोलर है, तो वो लीस्ट रिजेंबल करती है, सबसे कम रिजेंबल करती है। कंपाउंड एक्स डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी व्हेन इन लिक्विड स्टेट, व्हेन एडेड टू वाटर प्रोड्यूसेस अ सॉल्यूशन दैट रेडिली कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, व्हाट कुड एक्स बी। अब MgCl2 सॉलिड होता है, जब इसको लिक्विड स्टेट में इसे कन्वर्ट करेंगे, मेल्ट करेंगे, तो डेफिनेट बात है ये कंडक्टर हो जाएगा। सिलिकॉन टेट्रा क्लोराइड भी इसी तरह होगा, PCl3 ये लिक्विड स्टेट में ही होता है, तो लेकिन इसमें कोवलेंट बॉन्डिंग है और ये जो है कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगा, लेकिन जब इसे वाटर में डालेंगे तो इससे फास्फोरिक एसिड बनेगा और HCl बनेगा, और दोनों ही वो कंडक्टर हैं, इलेक्ट्रोलाइट हैं, इलेक्ट्रोलाइट होंगे तो वो करंट कंडक्ट करेंगे, तो सी ऑप्शन है। अ कंपाउंड दैट डज नॉट गिव अ पॉजिटिव टेस्ट इन लेजेजन कहते हैं, वैसे इसके जो एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन है तो लजाइन भी पढ़ लेते हैं, लजाइन टेस्ट फॉर नाइट्रोजन इज एजोबेंजीन, गैस डीकलराइजेज अल्कलाइन KMnO4 सोल्यूशन बट डज नॉट प्रेसिपेट विद अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन इज इथाइलीन या इथीन, जो KMnO4 जो है वो डिकलराइज कर देती है डबल बॉन्ड की वजह से,
लेकिन जो सिल्वर नाइट्रेट के साथ, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट के साथ, कोई उसके प्रेसिपिटेट नहीं बनते। और एसिटाइलीन जो है ट्रिपल बॉन्डेड, उसके जो है प्रेसिपिटेट बनते हैं अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट के साथ। अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट के साथ एसिडिक जो है अल्काइन वो रिएक्ट करके सॉलिडिफाई होती हैं। सीसीसी से इक्वेशन है जी, विच कंक्लूजन कैन बी ड्रॉन फ्रॉम द अबव इक्वेशन। अबव इक्वेशन क्लोरीन का रिएक्शन है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ। ए ऑप्शन द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ क्लोरीन इन वन ऑफ द प्रोडक्ट इज +5। ये भी ठीक है, जो है NaCl3 में क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट +5 है, लेकिन जो है इसमें बी ज्यादा सही ऑप्शन है। द क्लोरीन अंडरगो डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। क्लोरीन की ऑक्सीडेशन यहाँ पे 0 है, यहाँ पे +5 हो गई, और जो है NaCl में -1 हो गई। तो डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शंस होते हैं, जिनमें एक ही एटम जो है वो ऑक्सीडाइज भी होता है और रिड्यूस भी होता है। तो यहाँ पे क्लोरीन ऑक्सीडाइज भी हो रहा है, रिड्यूस भी हो रहा है, तो सबसे बेटर ये ऑप्शन है। और फर्स्ट भी ठीक है, सी भी किसी हद तक ठीक है। द सोडियम हाइड्रोक्साइड एक्ट एज रिड्यूसिंग एजेंट। सोडियम हाइड्रोक्साइड किसी हद तक क्लोरीन को रिड्यूस भी करता है, ऑक्सीडाइज भी करता है, रिड्यूस भी करता है, ये भी है। लेकिन सबसे जो है मोस्ट सुटेबल ऑप्शन जिसे हम कहते हैं वो बी है। हाँ जी, फॉर अ कंपाउंड टू बी प्योरिफाइड बाय स्टीम डिस्टिलेशन इम्प्योरिटीज मस्ट बी नॉन वोलेटाइल। डेफिनेट बात है कि इम्प्योरिटीज जो है वो वॉलेटाइल नहीं होनी चाहिए। अगर इम्प्योरिटीज वॉलेटाइल होंगी तो इम्प्योरिटीज भी जो है वो वेपर्स में आ जाएंगी। लिक्विड मस्ट बी इमिसिबल विद वाटर। हाँ जी, अगर जो है लिक्विड वो इमिसिबल होना चाहिए, अगर वो सोल्यूशन बन जाएगा तो भी डेफिनेट बात है उसकी प्रॉपर्टीज जो है वो चेंज हो जाएंगी। मॉलिक्यूलर वेट ऑफ कंपाउंड इज एक्सपेक्टेड टू बी हाई। ऑल आर करेक्ट है, अगर इसमें सुटेबल ऑप्शन देखने चाहिए तो ए भी सुटेबल मोस्ट सुटेबल ऑप्शन है। मॉडर्न कार्स आर फिटेड विद कैटालिटिक कन्वर्टर, दीज रिमूव कार्बन मोनोऑक्साइड अनबर्न हाइड्रोकार्बन एंड ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन फ्रॉम एग्जॉस्ट गैसेस। विच ऑफ दीज प्रोटोन गैसेज आर रिमूव बाई ऑक्सीडेशन। कार्बन मोनोऑक्साइड है, क्वेश्चन देखें, विच ऑफ द पोलूटेंट गैस, गैस है और पोलूटेंट है कार्बन मोनोऑक्साइड, इसको जो है ऑक्सीडाइज करके कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट किया जाता है। बाकी जो है दोनों ऑप्शन ऐसे ही नहीं लगते। ऑक्सीडाइजिंग एक्शन इंक्रीज इन द फॉलोइंग ऑर्डर। ऑक्सीडाइजिंग एक्शन का मतलब है दूसरे को ऑक्सीडाइज करना, खुद रिड्यूस होना। दूसरे को ऑक्सीडाइज का मतलब है उसमें से इलेक्ट्रॉन लेना, जो जितना इजिली इलेक्ट्रॉन लेगा तो वो दूसरे को ऑक्सीडाइज उतने ही जल्दी करेगा। तो फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी सबसे ज्यादा है, क्लोरीन की भी ज्यादा होती है वैसे तो, लेकिन फ्लोरीन जो है वो दूसरे में से फौरन जो है वो इलेक्ट्रॉन ले लेगा, तो सी ऑप्शन है इसमें। पॉइंट आउट द फॉल्स स्टेटमेंट, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग करेक्टर इज फेवर्ड बाय लो आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ द हेलोजन एटम। हेलोजन की आयनाइजेशन एनर्जी लो नहीं होती, तो हाई इलेक्ट्रॉन अफिनिटी ऑफ हेलोजन, हेलोजन की इलेक्ट्रॉन अफिनिटी हाई होती है। आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है तो फौरन एक इलेक्ट्रॉन ले लेंगे। हाई हाइड्रेशन एनर्जी ऑफ द गैशियस हेलाइड आयन, जो है हाइड्रेशन एनर्जी इनकी रिलेटिवली हाई होती है। लो हीट ऑफ डिसोसिएशन ऑफ मॉलिकुलर हाइड्रोजन, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है मॉलिकुलर हेलोजन जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव है। सी सी एल फ्लोरीन फ्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो फॉरन जो है बॉन्ड जो है इजीली टूट जाएगा। डिसोसिएशन जो है वो कम होगी, हीट एनर्जी या हीट कह लें तो। पहला इफेक्टिव एटॉमिक नंबर ऑफ निकल इन निकल जो है टेट्रा कार्बोनाइल में ये 36 होगा। इफेक्टिव एटॉमिक नंबर स्लेटर्स रूल से फाइंड कर सकते हैं। कंप्लेक्स विद मल्टी डेंटेट लिगेंड्स आर कॉल्ड एज कीलेट। ए ऑप्शन है, जिसमें मल्टी डेंटेट लिगेंड्स होंगे, एक ही मॉलिक्यूल में दो ऐसे स्पीशीज होंगी या दो ऐसे सेंटर्स होंगे जो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकेंगे। तो जब वो किसी मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे एक को ही, तो वो एक साइक्लिक स्ट्रक्चर बन जाएगा, उसे कीलेट कहेंगे। ये वर्ड कीलेट है, चीलेट नहीं है। मॉलिक्यूलर कंपाउंड इन विच इंडिविजुअल कंपोनेंट लूज देयर आइडेंटिटी आर कॉल्ड एज कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स। जो हैं उनमें जो होता है कि डिफरेंट सॉल्ट्स जो हैं जब वो कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट होते हैं तो उनकी जो अपनी जो है आइडेंटिटी जो है वो लूज हो जाती है, सिंपल आयंस की आइडेंटिटी नहीं रहती।
और जो है सिंपल सॉल्ट जो है ये मॉलिक्यूलर तो कंपाउंड्स नहीं है वैसे भी। बेंजीन मॉलिक्यूल कंटेन्स 6 sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन। इन बेंजीन देयर आर 6 pi इलेक्ट्रॉन्स। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग एसिड कैन बी यूज्ड एज अ कैटलिस्ट इन फ्रीडलक्राफ्ट रिएक्शन। एल्यूमिनियम क्लोराइड AlCl3। 6 कार्बन एटम ऑफ बेंजीन आर प्रपोज्ड बाय वन टाइप। एक ही टाइप के एक जैसे हैं इसलिए मोनो सब्स्टिट्यूशन एक ही होती है। द साइक्लिक फार्मूला ऑफ बेंजीन वाज प्रपोज्ड बाय केक्यूले। अल्काइल ग्रुप आर ऑर्थो पैराडाइटिन ग्रुप बिकॉज ऑफ रेजोनेंस इफेक्ट थ्रू हाइपर कंजुगेशन। हाइपर कंजुगेशन नो बाउंड रेजोनेंस है। जितने भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है जिनमें इलेक्ट्रॉन पेयर है वो ऑर्थो पैराडाइटिंग है। द क्लोरीन एटम अटैच टू बेंजीन रिंग इज ऑर्थो पैराडाइटिंग। जो हेलोजन है इनके पास भी लोन पेयर है, ये ऑर्थो पैराडाइटिंग ग्रुप है, लेकिन बाकियों की तरह ये एक्टिवेटिंग नहीं है, ये डीएक्टिवेटिंग है। डीएक्टिवेटिंग का मतलब है टूवर्ड इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। बेंजीन इज कन्वर्टेड टू टॉलोइन। फ्रीडलक्राफ्ट अल्काइलेशन है, CH3 लगा देंगे तो टॉलोइन बन जाएगी। विच ऑफ द फॉलोइंग इज लीस्ट सॉल्वेबल इन वाटर। बेंजीन जो है वो नॉन पोलर है तो वाटर में जो है वो सबसे कम डिजोल्व होगी। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एक्सप्लोसिव। डी ऑप्शन है ऑर्थो अमाइनो टॉलोइन। याद रखें नाइट्रो ग्रुप जो है एक्सप्लोसिव होते हैं तकरीबन सारे के सारे, नाइट्रेट्स वगैरह नाइट्राइट्स वगैरह एक्सप्लोसिव हैं। ट्राई नाइट्रो टॉलोइन और नाइट्रोग्लिसिन बी और सी ये तो दुनिया में जो है फेमस जो है वो एक्सप्लोसिव है, और ए जो है ट्राई नाइट्रो बेंजीन ये भी हाईली एक्सप्लोसिव होता है। तो नाइट्रेट नाइट्राइट और समटाइम क्लोरेट्स वगैरह को अजाइड वगैरह जो होते हैं इन्हें जो है वो डायरेक्ट लैब में हीट नहीं किया जाता, और इन्हें अगर हमने पीसना भी हो अगर कोई सॉलिड फॉर्म में हो तो इनपे बहुत ज्यादा फोर्स अप्लाई नहीं की जाती, ये एक्सप्लोसिव होते हैं। द ऑक्साइड्स ऑफ क्लोराइड एंड एन एलिमेंट एक्स आर सेपरेटली मिक्सड विद वाटर। द टू रिजल्टिंग सोल्यूशन हैव सेम इफेक्ट ऑन लिटमस। व्हाट इज एलिमेंट एक्स? ये फास्फोरस है, फास्फोरस का ऑक्साइड बनेगा और उसके क्लोराइड PCl3 है। जब उसे वाटर में ऐड करेंगे अलग अलग तो दोनों जो है वो एसिड में कन्वर्ट हो जाएंगे। नॉन मेटल ऑक्साइड जो है वो एसिडिक होते हैं, वाटर में डालने से एसिड बनता है। फॉस्फोरस ऑक्साइड पानी में डालेंगे तो फॉस्फोरिक एसिड बन जाएगा, लेकिन PCl3 वगैरह जब इसको भी वाटर में ऐड करते हैं तो भी फॉस्फोरिक एसिड भी बनता है और HCl भी बनता है। ठीक है, तो दोनों तरफ एसिड बनेंगे। एल्यूमिनियम एम्फोटेरिक है, सोडियम और मैग्नीशियम जो है इनके ऑक्साइड्स जो हैं वो बेसिक इन नेचर होंगे, उनका इफेक्ट होगा लिटमस पे, लेकिन इनके क्लोराइड जो है वो साल्ट्स होंगे, वाटर में डालने से न्यूट्रल सॉल्यूशन बनता है। व्हिच अल्कोहल मे बी ऑक्सीडाइज्ड टू प्रोडक्ट व्हिच रिएक्ट्स विद 2,4-dinitrophenylhydrazine रिएजेंट बट नॉट अ फेलिंग्स रिएजेंट। 2,4-dinitrophenylhydrazine के साथ एल्डिहाइड और कीटोन दोनों जो हैं वो रिएक्ट करते हैं, लेकिन फेलिंग्स रिएजेंट के साथ जस्ट एल्डिहाइड ही रिएक्ट करता है। तो सेकेंडरी अल्कोहल जो कि ऑक्सीडाइज होके कीटोन्स बनाएंगे तो वो जो है वो ये टेस्ट जो है फेलिंग्स रीजन के साथ टेस्ट नहीं देंगे। तो बी ऑप्शन है ब्यूटेन टू ऑल। डी ऑप्शन में कुछ मिस्टेक थी पहले इसको करेक्ट किया है। विच कंपाउंड इज द प्रोडक्ट ऑफ हाइड्रोलिसिस ऑफ ये जो है एस्टर है, ये पहले एसीटेट होगा और ये जो है दूसरा पार्ट C3H7 होगा। हाइड्रोलिसिस करेंगे तो यहां से ब्रेक होगा, C3H7 के साथ OH आ जाएगा, ये अल्कोहल बन जाएगा, और ये एसीटेट आयन होंगे इनके साथ सोडियम लग के सोडियम एसीटेट बन जाएगा। ठीक है, बेसिक हाइड्रोलिसिस है तो ये बी ऑप्शन है। फेनोफ्थलीन इज कलरलेस इन एसिडिक मीडियम बिकॉज इट हैज अनडिसोसिएटेड स्ट्रक्चर होगा एसिडिक मीडिया में तो ये कलरलेस होगा, और बेस में जो है वो डिसोसिएट हो जाते हैं तो वो कलर आते हैं। एक जो है इंडिकेटर थ्योरीज है, इसका लेक्चर जो है मैंने इस चैनल पे अपलोड किया हुआ है, ये पढ़ के जाना चाहिए। फ्लोरिसेन टेट्राजीन रोडामाइन क्रोमोट्रोप आर एग्जाम्पल ऑफ एडजॉर्प्शन इंडिकेटर, ये भी उस लेक्चर में गिवन है, एडजॉर्प्शन इंडिकेटर्स हैं ये। द इंडिकेटर दैट शुड नॉट बी एडेड इन वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क इन विच द टाइट्रेशन इज कैरीड आउट। इसमें थोड़ा देख लें,
इंडिकेटर पहले तो बताया गया, सेल्फ इंडिकेटर तो अलग से कुछ नहीं होता ना, बाकी जो है एक्सटर्नल इंडिकेटर जो है वो उस वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में नहीं डालते। इन द मैन्युफैक्चर ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड प्लैटिनाइज एस्बेस्टोस इज यूज्ड एज अ कैटलिस्ट, इट इज एन एग्जांपल ऑफ हेटरोजीनियस कैटालिसिस। जो मेटल्स है ना ट्रांजिशन मेटल्स, वो कैटलिस्ट हैं और उन गैसेस वगैरह उनके ऊपर एड्सॉर्ब होती हैं और वो हेटरोजीनियस कैटालिसिस की एग्जांपल है। थ्योरी ऑफ हेटरोजीनियस कैटालिसिस इज बेस्ड अपॉन फेनोमेना ऑफ एड्सॉर्प्शन। गैसेस जो हैं वो कैटलिस्ट, सॉलिड कैटलिस्ट जो होगा उसके ऊपर एड्सॉर्ब हो जाएंगी। द फर्स्ट अटेम्प्ट टू क्लासिफाई एलिमेंट्स वाज मेड बाय डोब्राइनर ने 1817 के करीब किया था। लॉदरमेयर ने इसके बाद 1867 में कुछ किया था। एलिमेंट ऑफ सेम वर्टिकल ग्रुप ऑफ द पीरियोडिक टेबल हैव सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन आउटर मोस्ट या वैलेंस शेल, डी ऑप्शन है। एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप 1B आर कॉल्ड एज कॉइनेज मेटल, बाकी ट्रांजिशन रेयर अर्थ और नॉर्मल एलिमेंट्स इनका पता हो आपको। विच आर द फॉलोइंग फिनोमेना विल अकर व्हेन टू एटम्स ऑफ द एलिमेंट्स हैविंग सेम स्पिन ऑफ इलेक्ट्रॉन अप्रोच फॉर बॉन्डिंग। जब सेम स्पिन होगी, ऑर्बिटल ओवरलैप नहीं करेंगे, बॉन्डिंग नहीं होगी बोथ ए एंड बी। मॉलिकुलर ऑर्बिटल्स आर फिल्ड विद इलेक्ट्रॉन अकॉर्डिंग टू, ये सारे हैं और इलेक्ट्रॉन फील्ड इसी में होते हैं, इसी तरह ही होते हैं। ऑफ प्रिंसिपल है कि लोअर एनर्जी वाले पहले फिल होंगे फिर हायर वाले होंगे। होंड्स रूल है कि जो है अगर सेम एनर्जी के या डी जनरेट ऑर्बिटल्स अवेलेबल हों तो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो अलग अलग ऑर्बिटल्स में जाएंगे। और पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है कि एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन जो होंगे उनकी सेम स्पिन नहीं होगी, उनकी पेयर्ड स्पिन होगी। रेजोनेटिंग फॉर्म्स ऑफ अ मॉलिक्यूल कैन नेवर बी सेपरेटेड, जो है रेजोनेटिंग फॉर्म जो है वो सेपरेट नहीं की जा सकती। द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ फॉस्फोरस इन KH2PO4 इज +5, ऑक्सीजन की -2 होती है नॉर्मली, और जिसकी पता है वो लिख लें पहले। पोटाशियम की फर्स्ट ग्रुप से बिलोंग करता है +1, हाइड्रोजन की +1 होती है और दो हाइड्रोजन की +2 हो जाएगी और एक पोटाशियम की +1 +3, और चार ऑक्सीजन की -8 हो जाएगी, -8 +3 +5 आंसर आता है। मिक्सचर व्हेन हीटेड विद कंसेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड एंड MnO2 लाइब्रेट्स ब्राउन वेपर्स ऑफ ब्रोमीन गैस। ब्रोमाइड जो रेडिकल है उसके लिए होता है ये टेस्ट, और वैसे यही ब्रोमीन, यही जो है वो जो है ब्राउन वेपर्स होते हैं। NO2 बहुत लाइट कलर के वेपर्स होते हैं। बेस्ट ऑफ लक। और जो इसमें लॉन्ग स्टेटमेंट्स के क्वेश्चन थे उसमें थोड़ा टाइम ज्यादा लगता था, और इंटरेस्टिंगली वो लॉन्ग स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन जो हैं 20 क्वेश्चन एज सच उठा के असिस्टेंट प्रोफेसर के टेस्ट में भी दे दिए गए थे। थैंक यू।